चिरकुट गलती से मगरमच्छ के पेट में चला जाता। कचरे से मगरमच्छ की हालत खराब होने लगी। तभी चिरकुट आग जलाकर पिछवाड़ा तापने लगा। चिरकुट मजे से टहलते हुए बाहर आता है और मगरमच्छ को निपटाने का प्लान बनाता है। पैसा ही पैसा होगा। चिरकुट मगरमच्छ पकड़ने के आइडिया पढ़ने लगता है और मगरमच्छ भी कट फोड़वे को पकड़ने की तरकीब देखने लगता है। फिर अपनी रुमाल की नाव बनाकर फ्री राइड का बोर्ड लगा देता। गजब टूबीबाज। चिरकुट छतरी लेकर नाव की राइड का मजा लेने लगा। तभी मगरमच्छ इसे पानी से बाहर ले जाने लगा। ये देखकर चिरकुट एक पेड़ पर जाकर बैठ जाता। बाय बाय भाई, आज ऑमलेट नहीं बनाऊंगा, आज तेल का ऑमलेट बनाऊंगा। बड़े खतरनाक लोग हैं। चिरकुट रस्सी काट कर मगरमच्छ को बेहोश कर देता, लेकिन मगरमच्छ होश में आ जाता और इसको पकाने के लिए लकड़ी की जगह खुद की पूंछ पर ही बांध लेता। अब देख तू। इस बार मगरमच्छ बैग बन जाता तो चिरकुट इसे उठाकर ले जाता। कलुआ चंदूलाल को चिकन का लालच देकर इस सांड से पंगा लेने के लिए बोलता है। क्यों थक रहे हो? ये सुनते ही चंदूलाल उधर से अच्छा चलता हूँ। हवा निकल गई। कलुआ देखता है ऑडियंस का इंतजार अभी गुस्से में बदल गया। यह देखते ही जल्दी से पैंथर के पास जाता है। इज्जत और दौलत का सपना दिखाता है। पैसा ही पैसा होगा। ठीक है समझिया। रोम रोम भाइयों। पैंथर मैदान पहुंचते ही सांड को सब तोड़फोड़ कर आता देखकर बाप रे। भागते ही कलवा वापस ले आता है। क्या गुंडा बनेगा।